तो देख सकते हैं ये दोनों बाप बेटा पार्क में घूमते हुए, और ये दोनों का तो फुल मज़ा है। और नज़ारा कितना खूबसूरत है। आप देखिए क्या करेंगे। ये ना यहाँ से ना वो शायद आप लोग बचपन में एक पंख वाला तितली पकड़े होंगे, वो पकड़ रहे, उड़ गया। नहीं पकड़ पा रहे हैं, वो उड़ जा रहा है।